भारत में सनातनियों को बेवकूफ बनाना कितना आसान है। आज हम आपको कुछ वीडियो दिखा रहे हैं। इनको देखो, इनका कहना है कि इनके अंदर काली मां आती हैं। धरती पर कोई ऐसा इंसान जन्मा ही नहीं है जिसके अंदर मां काली आ सके। अरे बेवकूफ, जिसको शांत करने के लिए स्वयं महादेव को लेटना पड़ा था, वो काली माता तुम जैसे मीठे के शरीर में कैसे प्रवेश कर सकती है? अब इनको देखिए, ये प्रेमानंद जी महाराज को कॉपी कर रहे हैं। बिल्कुल प्रेमानंद जी महाराज जैसा पीला वस्त्र धारण करना, गले में राधा रानी की माला पहनना, सेम उसी प्रकार दाढ़ी, उसी प्रकार जटाएं। मैं इनसे बस इतना ही कहना चाहता हूं कि आप प्रेमानंद जी महाराज को कॉपी कर सकते हैं, लेकिन प्रेमानंद जी महाराज कभी बन नहीं सकते। प्रेमानंद जी महाराज ने बचपन से ही सांसारिक मोह माया छोड़कर राधा रानी की सेवा में अपना जीवन समर्पित कर दिया। यदि आप प्रेमानंद जी महाराज के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें।